गाइस, ओ वाओ, ये क्या पिगी पिगी तो बहुत खुश हो रहा है। वाओ, ये क्या पुलिस गाड़ी भी आई हुई है। वाओ, ये कैसे आई पट्टी के अंदर। वाओ, चलो वाओ, ये तो बहुत ही सुंदर ट्रेन है। चलो चलो, यहाँ पर इसलिए ये लगाया गया है, यहाँ पर गाड़ियाँ खड़ी की जाए। चलो, ये बहुत अच्छा है। चलो अब यहाँ से ट्रेन को चला कर देखते हैं। चलो अभी से तुम्हें ऑन कर देते हैं। चलो, वाह, बहुत सुंदर लग रही हो। वाह, बहुत ही बढ़िया। चलो चलो, बहुत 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 हो गया, बहुत हो गया। चलो चलो, बंद हो जाओ, बहुत हो गया, बस करो। ओ नो, ये तो बहुत ही जसीली ट्रेन है। चलो चलो, पुलिस वाली गाड़ी, चलो तुम्हें बाहर लेकर चलते हैं, ऐसे ही तुम नुकसान ना पहुंचा दो। चलो चलो, इसको यहाँ पर खड़ा कर देते हैं। वाह, ये बहुत सुंदर लग रही है। वाह, इसके ऊपर ये भी लगा हुआ है। चलो पुलिस, तुम यहीं खड़े हो जाओ। चलो, वाह, ये क्या, ये तो बहुत ही सुंदर डंपर है। पुलिस को यहाँ पर रख देते हैं, कहीं ट्रेन के अंदर ना लग जाए। वाह, ये क्या, वाह, ये तो बहुत ही प्यारा एरोप्लेन है। वाह, चलो इसे बाहर निकाल दो। वाह, ये तो बहुत सुंदर लग रहा है। चलो इसे उड़ा कर देखते हैं। वाह, चलो चलो चलो, ट्रैफिक प्लेन के पास रुकते हैं। वाह, बहुत सुंदर लग रहा है ये तो। वाह, ओ नो नो नो, ये क्या, ड्रोन के पास ट्रेन ही नुकसान हो गया। ओ नो, इसे बचाना पड़ेगा। ओ नो, चलो अब हल्क को लेकर आते हैं। हल्क कहाँ है। ओ नो, ये सुपर हीरो से मदद लेते हैं। चलो सुपर हीरो, तुम आ जाओ, तुम तो बहुत ही शक्तिशाली हो। चलो उड़कर आ जाओ। चलो चलो, अब यहाँ पर शेर को मारो। वाह, चलो चलो, इसको मार दो। चलो चलो, मारो, इस शेरनी को भी मार दो। चलो, बहुत बढ़िया। चलो अब तुम यहाँ पर बैठ जाओ। चलो, तुमने बहुत सुंदर काम किया। थैंक यू थैंक यू। चलो अब इसको कैसे उठाना पड़ेगा, अब इसको क्रेन से उठाना पड़ेगा। चलो इसको ऊपर कर देते हैं और शेर को इसके अंदर डाल देते हैं। चलो, ओह नो, ट्रेन ही उठ गई। चलो चलो, अब इस शेर को इसके अंदर डाल देते हैं। वाह, तुम बहुत गंदे शेर हो, तुम डोल को नुकसान पहुंचा रहे थे। Hey चलो चलो, there, अब यहाँ से इस डंपर को subscribe to निकालते my हैं। channel यहाँ पर एक and डंपर है। also चलो press चलो, this bell इस icon. डंपर में रख देते हैं। चलो, बहुत गंदे हो तुम, बहुत गंदे हो। चलो इस शेरनी को भी इसमें रख देते हैं। चलो चलो, इसको भी इसके अंदर डाल देते हैं। चलो, बहुत बढ़िया। जैसे भी थैंक यू, तुमने हमारी मदद की। चलो इसको जंगल में ले जाओ, यहाँ पर छोड़ दो। चलो डोल, अब तुम खुश हो जाओ। चलो चलो, सुपर हीरो, थैंक यू सो मच, तुमने बहुत अच्छा किया। ओ नो नो नो, ये क्या, यहाँ पर तो क्रेन, ये क्या, साइकिल को मार रही है। ओ नो, साइकिल साइकिल तो सुपर हीरो की है। नो, क्रेन, तुम ऐसा ना करो, तुम बहुत जल्दी हो। चलो चलो, यहाँ पर साइकिल को उतार के यहाँ पर सुपर हीरो को दे देते हैं। वाह, सुपर हीरो, तुम इस पर काम पे चले जाना। चलो, वाह, चलो चलो, जैसे भी अब तुम यहाँ पर हो जाओ। चलो अब ये क्या, ओ नो, ये क्या, ये तो इसके साथ नहीं है। ओ नो, इसकी ट्रॉली भी ढूंढनी पड़ेगी। चलो, इसका ट्रैक्टर तो ये रहा। वाह, ये तो बहुत सुंदर है। वाह, ओ नो नो नो, ये क्या, ये बेबी इस पर कैसे चढ़ गया। बेबी का तो यहाँ पर काम नहीं है। चलो बेबी, नीचे हो जाओ, नीचे उतर जाओ, तुम्हारा यहाँ काम नहीं है, ये यहाँ पर बड़े लोगों का काम है। चलो बेबी, तुम अपने घर चले जाओ। चलो, ये खाना भी खा लो, तुमने सुबह से कुछ नहीं खाया। चलो, वाह, ये छोटा बड़े वाला प्लेन और ये छोटे वाला प्लेन, वाह, बहुत ही सुंदर लग रहे हैं दोनों। चलो तुम जानवरों को छोड़ने चलते हैं। चलो चलो, रिवर्स करके यहाँ से यहाँ जंगल वाली साइड पर छोड़ देते हैं। चलो चलो, जाओ जाओ जाओ। अब किसको लेकर आए। ओ नो नो नो, ये क्या कर रहा है। ओ नो, जेसीबी तो पागल हो गई है। जेसीबी तो इसे नुकसान पहुंचा रही है। ओ नो, जेसीबी, तुम ऐसा ना करो। चलो सुपर हीरो को लेकर आते हैं। चलो सुपर हीरो, जल्दी से आ जाओ, जेसीबी को मारो, इसका रोड करेगा। चलो चलो, बहुत बढ़िया। चलो अब तुम इस टैंकर के पार रुक जाओ, यहाँ पर रुक जाओ। वाह, तुम बहुत सुंदर लग रहे हो। चलो चलो, इसको बचाते हैं। वाह, ये तो बहुत ही सुंदर है। चलो तुम इसके अंदर सुकून करो। चलो आराम से, और बेबी यहाँ पे खाना खा रहे हैं, बेबी का भी ख्याल करो। चलो चलो, ये जेसीबी तो बहुत गंदी है। वाह वाह, इतना खूबसूरत वेल। वाह, यहाँ पर तो लोग पानी भरने आते हैं, ये साथ बैठने वाली बेंच है। वाह, ये तो टैंकर है, कितना अच्छा लग रहा है। चलो टैंकर, इसको घूमने, किसी भी बच्चों को नुकसान पहुंचाती है। चलो चलो, चलो चलो, जेसीबी तो खराब हो गई। चलो अब इसे वर्कशॉप भी लेकर जाना पड़ेगा। चलो, बहुत हो गया। चलो अब यहाँ पर ये बच्चा बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत सुंदर लग रहा है। चलो तुम भी अपना खाना खा Hey लो। there, चलो तुम्हारी मामा आ गई है, subscribe to तुम्हारी my मामा channel वहाँ खड़ी है। and also चलो, press वाह, this bell ओ icon. नो, ये क्या हो गया। ओ नो,
यहाँ पर तो एक्सीडेंट हो गया है। चलो अब इसको सीधा करना पड़ेगा। किसकी मदद लें? हम यहाँ से लेते हैं इसकी मदद। चलो चलो तुम आ जाओ और इसको सीधा कर दो। चलो बहुत बढ़िया, तुमने अब इसको सीधा करना है यार। वाह, इसके साथ सीधा करो। चलो जोर लगा के भैया, जोर लगा के। चलो चलो ये सीधी हो रही है। चलो चलो एक और कोशिश करो। ओह वाह, तुमने तो बहुत बढ़िया, थैंक यू, तुमने हमारी मदद की। तुमने हमारी मदद की, थैंक यू सो मच। चलो वो ये तो एक फायर ब्रिगेड वाला ट्रक है। चलो चलो तुमने इसकी मदद की, बहुत बढ़िया, तुमने बहुत अच्छा काम किया। चलो तुम अपने काम पर चले जाओ। वाह, ओह नो, इसके तो ये ढक्कने भी खुल गए हैं। चलो इसको बंद कर देते हैं। वाह वाह, चलो चलो अब जाओ, तुम जाओ, बहुत बढ़िया। चलो अब तुम अपना जाके काम कर सकते हो। ओह नो, ये क्या, यहाँ पे तो बेबी अकेला है और बेबी के लिए ईंधन उड़ा रहा है। ये क्या, एक लाइन भी। ओह नो, एक ये डॉग भी। ओह नो, अब तो बेबी की जान बचानी पड़ेगी। ओह नो हल्क, तुम वहाँ क्या कर रही हो? तुम जल्दी से नीचे आ जाओ। वाह बहुत बढ़िया, उड़ कर आ गए हो। चलो अब अपनी लाइट जला कर दिखाओ। वाह तुम तो बहुत सुंदर हो। चलो अब इन्हें मारो, ये लाइन को भी मारो। चलो ठा ठा ठा। चलो लाइन तो गिर गया है, बहुत बहुत मारो, ज़्यादा मारो। और नो अब इस डॉगी को भी मार दो। चलो ये बहुत गंदा है, बहुत गंदा डॉगी है, मारो इसे और मारो। और नो अब इस एलियन को भी मार दो। चलो इसे बहुत जोर का मारो, मर जाए। चलो वाह, अब तुम यहाँ अपने ट्रैक्टर के पास खड़े हो जाओ। वाह तुम तो बहुत सुंदर लग रहे हो। वाह चलो बेबी अब खुश हो जाओ। वाह बेबी की तो पॉकेट भी है, बेबी तुम इसके अंदर अपने पैसे भी रख सकते हो। वाह बेबी बहुत बढ़िया। चलो चलो अब इनको भी लेकर जाना पड़ेगा। अब यहाँ से इसको इसको यहाँ से नीचे उतारते हैं। चलो तुम इस फायर ब्रिगेड वाली गाड़ी पर बैठ जाओ। चलो अब इस सीढ़ी को भी यहाँ पर रख देते हैं। चलो बहुत बढ़िया। चलो डंपर तुम यहाँ पर आ जाओ। वाह चलो चलो अब इस शेर को भी रख देते हैं। चलो अब ओहो, यहाँ पर तो डॉगी भी रहता है, डॉगी को भी लेकर जाना है। चलो डॉगी तुम भी इसके ऊपर आ जाओ। चलो चलो चलो। वाह दो जानों को लेकर Hey जाना है। there, ओह एलियन प्लेन है, subscribe to एलियन my को लेकर channel जाना पड़ेगा। and also press चलो this अब इस bell एलियन icon. को कहीं पर रखते, एलियन को रखते हैं इस वाले में। वाह चलो तुम बहुत बुरे हो, तुम किसी जानवर को भी नुकसान ना पहुंचा दो, तुम यहाँ पर रहो। अब तुम्हें जंगल में छोड़ कर आते हैं। चलो अब इन्हें भी जंगल में छोड़ना पड़ेगा। ओह नो डॉगी तो गिर गया है। और इसको यहाँ पर रख देते हैं। चलो अब इसको लेकर चलते हैं स्कूल से। चलो आगे तो एरोप्लेन है। नो नो, इधर से एरोप्लेन को हटाना पड़ेगा। चलो आगे चलो, आगे आगे तो एक बड़ा एरोप्लेन है। चलो वाह चलो बहुत बढ़िया। चलो चलो अब तुम यहाँ से जाते रहो, स्पीड में जाते रहो। चलो चलो आगे देखना, आगे तो बेबी है। चलो चलो तुम भी साइड पर हो जाओ। ओह नो, यहाँ पर तो एक सुपर हीरो भी खड़ा है। चलो इसको यहीं पर छोड़ देते हैं। ओह वाह, इसका सुपर हीरो खुद ही छोड़ कर आएगा। चलो सुपर हीरो अब सबको बाय बाय कर दो।